अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एएच क्लिनिक वन। उम्मीद करता हूँ सभी दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, इंटेस्टाइनल पैरासाइट के हवाले से हमने लेक्चर्स का आगाज़ शुरू किया था, जिसमें लास्ट टाइम हमने एक उसकी किस्म के बारे में गुफ्तगू की थी। आज का जो हमारा टॉपिक है ये राउंड वर्म के हवाले से है। ये भी एक इंटेस्टाइनल पैरासाइट है और ये पैरासाइट बाज़ दफ़ा ऐसी शदीद कॉम्प्लिकेशंस पैदा कर सकता है जिसका हम तसव्वुर नहीं करते। दोस्तों, राउंड वर्म उन बच्चों में ज़्यादा देखने को मिलता है जो मट्टी खाते हैं। जो बच्चे मट्टी बहुत ज़्यादा खाते हैं उनके अंदर राउंड वर्म देखने को मिलता है, और ये अंतड़ियों के अंदर परवरिश पाता है और बाज़ दफ़ा अंतड़ियों से ट्रैवल करते हुए सांस वाली नाली ट्रेकिया की तरफ आ जाता है, जिसकी वजह से खांसी लगातार और बाज़ दफ़ा फेफड़ों का नमूनिया भी देखने को मिलता है। इसके अलावा बाज़ दफ़ा इसका एग यानी कि ओवा ब्लड स्ट्रीम के अंदर से लीवर की तरफ चला जाता है और लीवर के अंदर जाके जिगर के फोड़े का जिगर के अंदर रेशा बनाने का बायस बनता है। इसके अलावा अमीबा भी है जो जिगर के अंदर रेशा करने का या लीवर अब्सेस बनाने का बायस होता है। बाज़ दफ़ा ये राउंड वर्म हरकत करते हुए आँख की तरफ भी चले जाता है। इस वीडियो के अंदर कुछ मैं इमेजेस को पुट करूँगा जिसमें वाज़े तौर पर राउंड वर्म को आँख के अंदर देखा जा सकता है। दोस्तों, अगर इसकी सिम्टम्स के हवाले से बात करें तो इसकी वजह से बच्चों में भूख की कमी, मतली और पेट दर्द, ये 3 अलामात बहुत वाज़े देखने को मिलती हैं। अगर बच्चों के अंदर राउंड वर्म हो तो इसमें भूख की कमी, मतली और पेट दर्द, ये 3 चीज़ें बहुत वाज़े देखने को मिलती हैं। उसके साथ साथ बाज़ दफ़ा ये राउंड वर्म अपेंडिक्स की तरफ चला जाता है और अपेंडिक्स की शदीद दर्द होना शुरू हो जाती है और उसकी वजह से सर्जरी करनी पड़ती है। अगर दोस्तों इसकी इन्वेस्टिगेशन की बात करें तो इन्वेस्टिगेशन इसकी स्टूल एग्जामिनेशन है, जिसमें बाज़ दफ़ा तो मुकम्मल इंटेस्टाइनल पैरासाइट देखने को मिलता है और बाज़ दफ़ा सिर्फ ओवास देखने को मिलते हैं। इसमें नर और मैदा अलहदा होते हैं। जो मादा राउंड वर्म होती है वो साइज़ में बड़ी होती है और इसमें ओवा जो फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस में जा सकते हों वही बीमारी काज करता है। दूसरे जो हैं ओवा जो फर्टिलाइज नहीं हो सकते वो नॉन इन्फेक्टिव होते हैं। अगर ट्रीटमेंट के हवाले से बात करें तो दोस्तों, अल्बेंडाजोल, वर्माक्स, अल्बेंडाजोल को हर 15 दिन के बाद यूज़ करना चाहिए। 3 डोजेज़ इस्तेमाल की जाती हैं और वर्माक्स को सुबह दोपहर सुबह शाम 3 दिन के लिए इस्तेमाल किया जाता है और इसको भी हर 15 दिन के बाद रिपीट किया जाता है और 3 डोजेज़ इस्तेमाल की जाती हैं। इसके अलावा अगर होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की बात करें तो साइना, स्पाइजिलिया, क्लिकेरिया कार्प, एलोमिना, इसके अलावा चंद मज़ीद अद्वियात हैं जिनको हम राउंड वर्म्स के अंदर इस्तेमाल करते हैं और अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। दोस्तों, अगर आपका बच्चा मिट्टी खाता है तो यकीनन उसके पेट में राउंड वर्म्स हो सकते हैं, और अगर इस राउंड वर्म को आप बर वक्त ट्रीट नहीं करते तो जो अलामात मैं आगे बता चुका हूँ, जैसे कि पेट दर्द, भूख की कमी, उसके अलावा मतली, अपेंडिक्स की सोजिश, उसके साथ साथ बाज़ दफ़ा इस राउंड वर्म की वजह से नमूनिया, इसके अलावा लीवर अब्सेस यानी कि जिगर का फोड़ा बन जाना, और बाज़ दफ़ा आँखों के अंदर ये राउंड वर्म चला जाता है और बिनाई का मसला बन जाता है, जिसकी वजह से बाज़ दफ़ा हमेशा के लिए बिनाई जा सकती है।
اس لیے دوستو جو آپ کے بچے مٹی کھاتے ہیں اس کو بر وقت ورماکس کو دینا چاہیے، البینڈازول یا کسی بھی ہومیوپیتھک فزیشین سے بر وقت چیک کروانا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسے بچوں کو جو کیلشیم کی ادویات ہوتی ہیں وہ استعمال کروانی چاہیے تاکہ ان کے اندر مٹی کھانے کی ڈیزائر کم ہو جائے۔ میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اس کے علاوہ جو دوست مشورہ دینا چاہتے ہیں ہمیں واٹس ایپ میسج کیجئے، اچھا لگے گا۔ جو چینل پہ نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت موصول ہو سکے۔ شکریہ۔